अगर आपका भी वॉशिंग मशीन स्लो चल रहा है या कुछ भी नॉइज़ हो रहा है तो चलिए हम इसको कैसे क्लीन करते हैं जानते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आपका वॉशिंग मशीन बेहतरीन तरीक़ा से आप क्लीन करोगे तो ये फ्यूचर में प्रॉब्लम नहीं करेगा। चलिए जानते हैं। पहले एक छोटा सा बाउल में गर्म पानी लो और उसके बाद डिटर्जेंट लिक्विड है उसको ऐड कर दो 1 टीस्पून, और बेकिंग सोडा है ना, इसको भी थोड़ा सा ऐड कर दो। और ये जो है वाइट विनीगर है, ये ऐसे अच्छा सा मिक्स कर दो। मिक्स करने के बाद आपका प्रोडक्ट तैयार। और एक छोटा सा स्क्रबर लेके ये जो साइड में जो है यहाँ पर इसको अच्छे से ऐसे घस दो, और ये निकाल के इसके अंदर भी थोड़ा डाल के और स्क्रबर में अच्छा घस दो। बस आपका वॉशिंग मशीन क्लीन हो गया।